क्या होगा अगर कुत्ता इंसानों की तरह पानी पीने लगे, मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले इस फोटो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऐसा वही करेगा जो सच्चा मुसलमान है। अब सुनो पूरी कहानी। अगर कुत्ता इंसान की तरह पानी पीने की कोशिश करे तो पानी सीधा उसके मुंह से गिर जाएगा। इसकी वजह यह है कि कुत्ते अपने गालों को पूरी तरह बंद नहीं कर सकते। इसके बजाय जब कुत्ता पानी पीता है तो उसकी जुबान तेजी से नीचे जाती है और फिर पीछे की तरफ मुड़ जाती है, उसके बाद वापस ऊपर आ जाती है। जुबान के जोर और उसके कर्व की वजह से पानी में छींटा पड़ता है, जो पानी को ऊपर उठती हुई एक धार बना देता है। फिर कुत्ता तुरंत अपना मुंह बंद करता है, उस पानी को पकड़ लेता है और निगल जाता है। इसका मतलब यह हुआ कि आपका कुत्ता पानी पी नहीं रहा, बल्कि पानी खा रहा होता है।